एक मर्तबा मक्का में एक बुद्ध में से आवाज़ आने लगी और वो कहने लगा, लोग मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल नहीं है, उनकी तस्दीक मत करना। माज़अल्लाह। जिसके घर में ये बुद्ध था उसका नाम वलीद था। वलीद बड़ा खुश हुआ और सब लोगों को अगले दिन इकट्ठा किया और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी बुलाया। लेकिन जैसे ही हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए तो बुद्ध में हरकत पैदा हुई और आवाज़ आई, ए मक्का वालों, तुम ये बात खूब जान लो कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सच्चे रसूल है। इनकी हर एक बात सच्ची है। तुम और तुम्हारे बुद्ध झूठे हैं। अगर तुम इस सच्चे रसूल पर ईमान न लाओगे तो जहन्नम की आग में जाओगे और सच्चे रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलामी इख्तियार कर लो। ये सब सुनकर वलीद ने अपने बुद्ध को जमीन पर फेंक दिया। बाद में रसूलुल्लाह के पास एक जिन आया और कहने लगा, या रसूल अल्लाह, मैं आपका गुलाम जिन हूँ। कल एक काफिर जिन इस बुद्ध में घुसकर ये सब कह रहा था जिसे मैंने कत्ल कर दिया और आज जो कुछ कहा मैंने ही कहा था।